हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। लो, आज मैं फिर आ गया अपनी मुर्गी फार्म पे। देखो आज के चूजे हमारे कितने बड़े हो गए हैं। ये हमारी मुर्गी है, ये हमारा। जिस भी किसी भाई को चाहिए हमसे संपर्क करें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि नए नए अपडेट आपके पास पहुंचते रहें, और शेयर ज़रूर करें।